गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. नाउ आई होप यू अंडरस्टैंड द मॉडल्स ऑफ इंडिविजुअल बिहेवियर, फर्स्ट थ्योरी एक्स एंड थ्योरी वाई. बेसिकली दिस मॉडल हेल्प अस टू अंडरस्टैंड द इंडिविजुअल बिहेवियर, हाउ द इंडिविजुअल बिहेव एंड हाउ अ ह्यूमन बींग आर. थ्योरी एक्स, रिमेंबर, शोज द नेगेटिव आस्पेक्ट ऑफ द ह्यूमन बिहेवियर, where employees are not motivated to do jobs and all or work. But theory Y says no, human resource are self-motivated, they love to do work and all. Now the economic and self-actualization model. Economic model says individual as totally economic oriented. जो human resource होता है वो totally आपका economic oriented है. ये कॉन्सेप्ट जो है वो आपका साइंटिफिक मैनेजमेंट फिलॉसफी से डिराइव हुआ. जैसे आपने देखा था साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी क्या कहती हैं कि ह्यूमन रिसोर्स जो है हर चीज़ साइंटिफिकली जो है आपकी आइडेंटिफाई कर रहा है चीज़ों को, जहाँ उसको फ़ायदा है फिर वो वहीं पर वर्क करना पसंद करता है. ठीक है, तो यहाँ पर भी दे कंसर्न फॉर स्टैंडर्डाइजिंग द जॉब. जॉब शुड बी स्टैंडर्डाइज, पहले से डिफाइन होनी चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग उसे जॉब होनी है. स्पेशलाइजिंग द वर्क फंक्शन एंड प्रोवाइड इकोनॉमिक इंसेंटिव टू दोज ओनली हु परफॉर्म द जॉब. दोज हु आर नॉट परफॉर्मिंग द जॉब, दे आर नॉट रिवॉर्डेड. देन सेल्फ एक्चुलाइजेशन मॉडल. सेल्फ एक्चुलाइजेशन मॉडल सेट इंडिविजुअल इज मोटिवेटेड बाय द अपॉर्चुनिटीज टू ग्रो, मैच्योर एंड बिकमिंग and become you can say capable or he is capable enough to do anything. Okay, here self actualization said employees or human resource are individual are very carving for reputation, for personal growth, for job competency and self fulfillment. They love the challenges in the organization. According to the model, individual cannot be adequately described by economic or psychological consideration alone. आप सिर्फ economic या psychological consideration पे किसी भी individual को define नहीं कर सकते. Self-actualization is here. If organization provide them a proper challenging opportunity and give them proper resource, the condition of self-actualization was achieved. Then behavioristic and humanistic model is there. Behavioristic models and humanistic model, in this some scholar believe that individual can be described solely in terms of behavior. आप सिर्फ behavior के basis में ही individual को define कर सकते हैं. These theorists are interested only in observing the behavior. Then behavioristic model hold that all the behavior is environmentally determined. जिस environment में employee है या human resource है वो आपके behavior को determine कर रहा है. Humanistic model said individual is more philosophical than scientific. वो philosophical है than as compared to scientific. According to this proper control people are able to properly control their destiny to a great degree and their potential cannot be underestimated. Fine, humanistic model ne kya kaha ki aap apni destiny ko control kar sakte hain, aap jo achieve karna chahte hain aap wo achieve kar sakte hain. Aur behavioristic model kya keh raha hai ki aap environment mein jisme environment mein hai aapka behavior usse decide ho raha hai. ठीक है, देन रैशनल एंड इमोशनल मॉडल इज देयर. रैशनल मॉडल सेट इंडिविजुअल इज परसीव टू बी अ हाईली रैशनल एंटिटी हैविंग लाइक अ कंप्यूटर लाइक कैरेक्टरिस्टिक्स. वेन एवर दे फेस एनी प्रॉब्लम द इंडिविजुअल सपोज टू कलेक्ट ऑल द रिलेवेंट इंफॉर्मेशन, एनालाइज द डेटा, देन अराइव एट द सॉल्यूशन. मीन्स दे आर टेकिंग डिसीजन वेरी रियलिस्टिकली. बट another model said emotional model. Under emotional model, human beings are understood as a guided understood to be a guided by emotions.
मैनी ऑफ विच आर अनकॉन्शियस रिस्पॉन्स. हमें पता नहीं होता हम अपने इमोशंस में ऐसे रिस्पॉन्स देते हैं. ठीक है, अकॉर्डिंग टू द फ्रूडन ही परसीव ह्यूमन रिसोर्स आर इरेशनल, मतलब ह्यूमन बींग आर इरेशनल, वो जो है इरेशनली बिहेव करते हैं और दे हैव अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द इड ईगो एंड सुपर ईगो. ही क्लासीफाई दैम एज अ इड ईगो एंड सुपर ईगो. यू कैन अंडरस्टैंड इड ईगो एंड सुपर ईगो विद दिस पिक्चर वेरी वेल. यू सी द इड, आपको इड देख रहे हैं, इड में आप देखें कि बिल्कुल पागलों की तरह लाट टपक रही है, मुझे चाहिए तो चाहिए वाला एटीट्यूड है. द डिज़ायर इट टर्म मीन्स आपको प्लेजर चाहिए, यू वॉन्ट इमीडिएट. ठीक है, इट वॉन्टेड इमीडिएट, नॉट बॉर्डर अबाउट द कॉन्सिक्वेंसेस. जैसे आपने देखा है आप डिपार्टमेंटल स्टोर में जाते हैं, बच्चे होते हैं, बच्चे क्या होते हैं, जिद करते हैं, लेट जाते हैं कि मुझे चाहिए टॉय तो चाहिए चाहिए, मुझे चॉकलेट चाहिए ही है. चॉकलेट अगर हम एग्जाम्पल लें, हमें चॉकलेट चाहिए तो चाहिए ही चाहिए, बच्चे कैसे जिद करते हैं. ठीक है, उस तरीके का नेचर हमारा होता है. तो दैट इज डिफाइंड बाई इट, मीन्स यू हैव अ डिज़ायर. देन ईगो, ईगो में आप देख रहे हैं मतलब बहुत मतलब थोड़ा सा सोच समझ के ही काम कर रहा है. ठीक है, आप उसका चेहरा देखिए. ठीक है, इट मीन्स इट इट ऑपरेट अकॉर्डिंग टू द रियलिटी प्रिंसिपल. ठीक है, वो रियलिटी को देख रहा है, एनालाइज कर रहा है, अकॉर्डिंगली ही बिहेव. मीन्स दे हैव अ रीज़न एंड सेल्फ कॉन्सेप्ट. तो यहाँ पर जैसे माना अगर आप चॉकलेट दे रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ कहेगा, वो क्या कहेगा कि आपने देखा आपने किसी को चॉकलेट सर्व करी है, तो ईगो पर्सनैलिटी क्या कहती है कि वो आपसे चॉकलेट वो लेगी मगर वो कहेगी मैं थोड़ी सी लूँगी बिकॉज आई एम ऑन डाइट. ठीक है, तो मगर आपके कहने पे वो थोड़ा सा छोटा सा एक चॉकलेट का बार एक्सेप्ट कर लेगी अगर उसे नहीं खाना है तो. इट है, अगर उसे चॉकलेट चाहिए तो चाहिए ही चाहिए. ईगो क्या कह रहा है, मतलब सिचुएशन को एनालाइज करके रैशनली बिहेव कर रहा है. देन द सुपर ईगो, आप देख रहे हैं सुपर ईगो के ऊपर एक रिंग है जैसे भगवानों के ऊपर होती है. इट मीन्स इट कैरी अ मॉरल थिंकिंग. ठीक है, इस मॉरल थिंकिंग के अंदर होता है. इट टेल व्हाट इज मॉरल एंड इमोरल. मीन्स यहाँ पर आप जो है सुपर ईगो में क्या कहते हैं, आप सिंपल आप ये कहेंगे आप वेरी स्ट्रिक्ट होते हैं, जो गलत है तो गलत है, जो सही है तो सही है. आपने कहा कि मैं डाइट पे हूँ, मुझे चॉकलेट नहीं खानी चाहिए, तो आप सीधे कहेंगे यू आर ऑन अ डाइट, आप चॉकलेट नहीं खाते. मींस ये नहीं कि आपने सिचुएशन को देखते हुए आपने थोड़ी सी चख ली, ऐसा नहीं है. आपने स्ट्रिक्ट है तो स्ट्रिक्ट है कि नो तो नो. तो आपका क्या हो गया, वो सुपर ईगो हो गया. ठीक, तो मींस स्पिरिचुअल आइडियोलॉजी आपकी जहाँ पर रहती है, यू आर वेरी फिलोसफिकल इन दिस स्टेज. तो ये हमारे इमोशंस हैं जो तीनों के बीच में, हमारे इन तीनों इमोशंस में देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट, कॉन्फ्लिक्ट देयर. तो आप ह्यूमन रिसोर्स जो है रैशनल बिहेव कर रहा है, दूसरा मॉडल क्या कहते हैं, नो दे आर नॉट रैशनल, दे आर इरेशनल, दे आर इमोशनल, एंड इमोशंस आर इट ईगो एंड सुपर ईगो. क्लियर स्टूडेंट्स, होप यू अंडरस्टैंड इट वेरी वेल. टुमारो वी विल डिस्कस द साइकोलॉजिकल प्रोसेस ऑफ द बिहेवियर. थैंक यू स्टूडेंट्स.